चीन अपने पहाड़ी इलाकों में लगातार खतरनाक ब्रिज बना रहा है। पिछले 5 सालों में इतने ब्रिज बनाए गए कि रिकॉर्ड बन गया है और दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे लंबा ब्रिज भी यही है। लेकिन सोचो, इन पहाड़ों पर टिके इन ब्रिज का क्या होगा अगर एक बड़ा भूकंप आ जाए। चीन इनको एंटी सिस्मिक टेक्नोलॉजी से डिजाइन करता है। ब्रिज के नीचे लगे शॉक अब्जॉर्बर्स झटकों को सोख लेते हैं और पूरा स्ट्रक्चर स्प्रिंग की तरह हिलकर खुद को बचा लेता है। फिर भी 7 से 8 तीव्रता का भूकंप आए तो कोई भी तकनीक 100% गारंटी नहीं दे सकती।